Good evening, students. Welcome to G All India English Solution. Today we will discuss John Keats' important points. So, without delay, come to the point. Heard melodies are sweet, but those unheard are sweeter. सुने गए गीत मधुर होते हैं, बट दोज अनहर्ड, लेकिन जो गीत सुने नहीं गए हैं वो और भी अधिक मधुर होते हैं। देयरफॉर ये सॉफ्ट पाइप्स प्ले ऑन, इसीलिए तुम इन मधुर बाँसुरियों को, पाइप मीन्स यहाँ पे बाँसुरी से है, इसलिए तुम इन मधुर बाँसुरियों को प्ले ऑन बजाते रहो। नॉट टू द सेंसुअल ईयर, इन कामुक, सेंसुअल मीन्स कामुक या इंद्रिय, तो इन कामुक कानों के लिए नहीं, बट मोर एंड डियर पाइप टू द स्पिरिट डेट इज़ ऑफ नो टोन, बल्कि आत्मा के लिए भी तुम बाँसुरी बजाते रहो। Heard melodies are sweet, but those unheard are sweeter. This line is very important कि सुने गए गीत तो मधुर होते हैं, लेकिन जो अनसुने गीत होते हैं वो और भी ज़्यादा मधुर होते हैं। इसीलिए तुम इन बाँसुरियों को बजाते रहो, मीन्स गीत गाते रहो। नॉट टू द सेंसुअल ईयर, इन कामुक कानों के लिए नहीं, बल्कि इनसे आत्मा को भी खुशी मिलती है, उस प्रिय आत्मा के लिए भी इन्हें तुम बजाते रहो, मीन्स गीत गाते रहो। फेयर यूथ, बीनीथ मीन्स होता है नीचे। द ट्रीज दाउ कांस्ट नॉट लीव, दाई सॉन्ग नॉट एवर कैन दोज ट्रीज बी बेयर। बेयर मीन्स होता है नग्न, नंगा, नग्न। तो फेयर यूथ बीनीथ द ट्रीज दाउ कांस्ट नॉट लिव, नवयुवतियाँ पेड़ों के नीचे, तुम लीव नहीं कर सकती अपने गीत को, तुम अपने गीत को गाना नहीं छोड़ सकती। नोर एवर कैन दोज ट्रीज बी बेयर, ना ही वो पेड़ जिनके नीचे तुम गाना गा रही हो, ना ही वो पेड़ नग्न हो सकते हैं। बोल्ड लवर नेवर नेवर कांस्ट दाउ किस, बोल्ड लवर कभी भी तुम्हें किस नहीं कर सकते, मीन्स प्रेमी अपनी प्रेमिकाओं को कभी भी किस नहीं कर सकते। दो विनिंग नियर द गोल, यद्यपि वे उद्देश्य को जीतने ही वाले हैं, यट डू नॉट ग्रीव, मतलब उद्देश्य के बिल्कुल पास ही हैं वो, फिर भी दुखी मत हो। शी कैन नॉट फेड, प्रेमी से कहते हैं पोएट कि तुम्हारी प्रेमिका कभी फेड नहीं हो सकती, उसे कभी बूढ़ापन नहीं आ सकता, मीन्स बुढ़ापा नहीं आ सकता। दो दाउ हैज़ नॉट दाई ब्लिस, और यद्यपि तुम्हारे पास इसकी खुशी भी तुम्हें नहीं मिलेगी। यदि वो सुंदर रहेंगी, हमेशा सुंदर ही दिखाई देती रहेंगी, तो तुम्हें उनकी सुंदरता के लिए भी कोई खुशी नहीं मिलेगी, उनकी सुंदरता का तुम्हें कोई लाभ नहीं मिलेगा। फॉर एवर विल्ट, विल्ट मीन्स होता है विल, कहीं अगर दाऊ ही लिखा हुआ है, THOU दाऊ, तो विल की जगह वहाँ यूज़ करते हैं विल्ट, लेकिन इसका मतलब होता है विल, WILL। विल्ट का मतलब है या विल से, जैसे दाऊ के साथ डथ यूज़ करते हैं, डज यूज़ नहीं करेंगे, तो दाऊ के साथ हैस्ट यूज़ करते हैं, हैथ नहीं करते। तो एंशियंट टाइम पर इसका यूज़ होता था ज़्यादा, अब तो नहीं होता है। शी कैन नॉट फेड दो दाउ हैस्ट नॉट ब्लेस, ब्लेस मीन्स होता है खुशी, यद्यपि तुम्हारे पास इसकी खुशी नहीं रहेगी कि तुम्हारी प्रेमिका हमेशा सुंदरी बनी रहेगी, तो इसकी खुशी भी तुम्हारे पास नहीं रहेगी। फॉर एवर विल्ट दाउ लव,
और तुम्हारा प्रेम हमेशा एक दूसरे के लिए बना रहेगा। एंड शी बी फेयर, और वो हमेशा सुंदर दिखाई देगी। तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड ऑन अ ग्रेशियन अर्न। एक्चुअली जब ये पोएट ने कलश देखा था, अर्न मीन्स होता है कलश, तो उस पर ही कुछ नवयुवतियाँ बनी हुई हैं और कुछ नवयुवक जो कि उन्हें किस करना चाहते हैं लेकिन वो किस नहीं कर पा रहे। वो मधुर गीत गा रही हैं नवयुवतियाँ, तो इसलिए वो गाना भी नहीं छोड़ सकती क्योंकि वो तो गाती रहेंगी, दिखाया है उसमें, ऐसी पिक्चर बनी हुई है उनकी। और वो बूढ़ी भी नहीं होंगी, वो तो जैसी हैं वैसी ही रहेंगी उस पिक्चर के माध्यम से। तो ग्रेशियन अर्न पर जो भी उसमें पिक्चर्स बनी हुई हैं, तो उन्हें ही संबोधित करके, ग्रेशियन अर्न को ही संबोधित कर करके पोएट ने पोएम लिखी है। नेक्स्ट, thou silent form dost tease us out of thought, as doth eternity cold pastoral। pastoral means होता है देहाती, गडरिया। thou silent form, तुम तो साइलेंट फॉर्म हो। तुम किस रूप में हो? बिल्कुल साइलेंट रूप में हो। डस्ट टीज अस आउट ऑफ थॉट, तुम अपने विचारों से परे हमें टीज करती हो, हमें सताती हो। एज डथ इटर्निटी, जैसे कि अनंत काल करता आया है। कोल्ड पेस्टोरल, हे देहाती या हे गडरिए। वैन ओल्ड एज शैल दिस जनरेशन वेस्ट, जब बुढ़ापा इस पीढ़ी को ख़त्म कर देगा। दाउ शैल्ट रिमेन इन मिडस्ट ऑफ अदर वो, देन आवर्स अ फ्रेंड टू मैन। तो हमारे दुखों के मध्य कि तुम मीन्स हमारे ही दुख में हमारे साथ ही नहीं रहोगे, बल्कि अन्य व्यक्तियों के दुखों में भी उनके साथ ही रहोगे। टू होम दाउ सेएस्ट ब्यूटी इज ट्रूथ, ट्रूथ ब्यूटी, जिनसे तुम ये कहोगे कि सुंदरता ही सत्य है और सत्य ही सुंदरता है। दैट इज़ ऑल ये नो ऑन अर्थ, और यही सब कुछ है जिसे तुम पृथ्वी पे जानते हो। एंड ऑल ये नीड टू नो, और इन सभी को ही जानना तुम्हें चाहिए, इन सभी को ही जानने की तुम्हें आवश्यकता है। तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड ऑन अ ग्रेशियन अर्न। दिस पोएम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ओड ऑन अ ग्रेशियन अर्न, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोएम है ये। एक बार और देख लेते हैं। दाउ साइलेंट फॉर्म डस्ट टीज अस आउट ऑफ थॉट, तुम एक साइलेंट फॉर्म में हो और विचारों से ही परे तुम हमें सताती हो, जैसे कि अनंत काल करता आया है। हे ग्रामीण, जब यह गडरिए, जब गडरिए को संबोधित करते हुए कहते हैं कि वैन ओल्ड एज शैल दिस जनरेशन वेस्ट, जब बुढ़ापा इस पीढ़ी को ख़त्म कर देगा। दाउ शैल्ट रिमेन इन मिडस्ट ऑफ अदर वो, देन अवर्स अ फ्रेंड टू मैन, कि हमारे दुखों के मध्य तुम एक मित्र, मतलब हमारे दुखों के अलावा तुम अन्य व्यक्तियों के दुखों में भी क्या बनोगे? एक मित्र बनोगे, एक मित्र बने रहोगे। टू होम दाउ सेएस्ट ब्यूटी इज ट्रूथ, जिनसे तुम कहोगे ब्यूटी इज ट्रूथ, ट्रूथ ब्यूटी, की सुंदरता ही सत्य और सत्य ही सुंदरता है। दैट इज़ ये नो ऑन अर्थ, और यही सब कुछ है जिसे तुम धरती पर जानते हो। एंड ऑल ये नीड टू नो, और यही सब कुछ तुम्हें जानना चाहिए। तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड ऑन अ ग्रेशियन अर्न। नेक्स्ट लाइन, शी ड्वेल्स विद ब्यूटी, ब्यूटी दैट मस्ट डाई। ड्वेल मीन्स होता है रहना, एंड द नाउन ऑफ ड्वेल इज ड्वेलिंग। ड्वेल में से यदि ऐसा आप हटा दो और इसमें आईएनजी प्लस कर दो तो इसका नाउन बन जाएगा ड्वेलिंग, और ये ड्वेल वर्ब है। ड्वेल मीन्स होता है रहना।
तो शी ड्वेल्स विद ब्यूटी, वह सुंदरता के साथ रहती है। ब्यूटी दैट मस्ट डाई, और सुंदरता को क्या होना है, एक दिन ख़त्म ही होना है। एंड जॉय हुज हैंड इज़ एवर एट हिज लिप्स, और वह किसके साथ रहती है, उदासी के लिए बोल रहे हैं। शी इज़ यूज्ड फॉर मेलनकली कि एंड जॉय, और वो किसके साथ रहती है उदासी, आनंद के साथ भी रहती है। और आनंद जिसका हाथ हमेशा लिप्स पर ही रहता है विदाई के लिए, मीन्स आनंद तो हमेशा नहीं रहता, थोड़े समय के बाद एकदम ख़त्म हो जाता है। एंड हमेशा विदाई लेने के लिए कहता है। एंड एकिंग प्लेजर नाई, NIGH मीन्स होता है नियर या पास, NIGH मीन्स पास। और मेलनकली किसके साथ रहती है, तड़पते हुए खुशी के साथ रहती है। टर्निंग टू पॉइजन वाइल द बी माउथ सिप्स, और वे तड़पते हुए किसके साथ रहती है, खुशी के साथ रहती है। और वो गरल में बदल जाती है, मीन्स विष या जहर में बदल जाती है। माधुर्य के जीवन में वह किस में बदल जाती है, जहर में बदल जाती है। ए इन द वेरी टेम्पल ऑफ डिलाइट वेल्ड मेलनकली, खुशी के मंदिर में, डिलाइट मीन्स होता है खुशी, खुशी के मंदिर में मेलनकली घूंघट से लिपटी रहती है। मीन्स अगर दुख आएगा तो सुख भी आएगा, और सुख है तो इसका मतलब पीछे दुख भी आ रहा है। तो ये खुशी के मंदिर में कैसी रहती है, घूंघट में, अपने आप घूंघट में उसने अपने आप को लिपटा रखा होता है मेलनकली ने। हैज़ हर सोवरन श्राइन, दो सीन ऑफ नन सेव हिम, यद्यपि हो सकता है कि उसे कोई ना देख पाए, और उसे सिर्फ वही सेव कर सकता है जिसकी कठोर, स्ट्रेनुअस मतलब होता है कठोर, जिसकी कठोर जीभ, टंग मीन्स होता है जीभ, जिसकी कठोर जीभ आनंद के अंगूर को, पैलेट मीन्स होता है तालू, तो आनंद के अंगूर को वही व्यक्ति, मीन्स जिसकी कठोर जीभ आनंद के अंगूर को उसके सुंदर तालू पर बर्स्ट कर सके। His soul shall taste the sadness of her might, और जिसने ये जाना है, जिसने ये टेस्ट किया है, जिसे ये पता चल जाए कि दुख में भी शक्ति होती है, दुख के अंदर भी शक्ति होती है। कहते हैं ना, जितना इंसान कठिनाइयों से गुजरता है उतना ही वो बलवान हो जाता है। एंड बी अमंग हर क्लाउडी ट्रॉफीज हंग, और वह ट्रॉफीज़ के मध्य लटका रहता है, मीन्स वह ट्रॉफीज़ के मध्य भी ऐसा लगता है जैसे कि उसने एक बड़ी उसने उपलब्धि प्राप्त कर ली हो, जैसे उसने कोई बड़ी उपलब्धि ले ली हो। यदि कोई दुख को भी अच्छे से सहन कर ले और फिर वो कैसा बन जाता है, दुख को झेलते झेलते शक्तिशाली बन जाता है, और ऐसा महसूस होता है उसे जैसे उसने उपलब्धि प्राप्त कर ली हो। तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड ऑन मेलनकली। एक बार और देख लेते हैं। शी ड्वेल्स विद ब्यूटी, वह सुंदरता के साथ रहती है। ब्यूटी दैट मस्ट डाई, और सुंदरता को एक दिन ख़त्म होना ही है, मरना ही है। एंड जॉय हुज हैंड इज़ एवर एट हिज लिप्स, और मेलनकली मीन्स उदासी आनंद के साथ भी रहती है, जिसका हाथ हमेशा किस पे रहता है, होठों पर रहता है। मीन्स वो हमेशा बिडिंग एड्यू करने के लिए कहता है, विदाई करने के लिए ही कहता रहता है। वो आनंद के साथ रहती है जो कि थोड़े समय के लिए रहता है। एंड एकिंग प्लेजर नाई, और तड़पते हुए खुशी के साथ भी उदासी रहती है, जो कि बिल्कुल मतलब उसके बिल्कुल पास ही रहती है, नाई रहती है उसके, किसके, तड़पते हुए खुशी के साथ। टर्निंग टू पॉइजन वाइल द बी माउथ सिप्स, और माधुर्य के जीवन में भी वो कैसी हो जाती है, वो विष के रूप में बदल जाती है, विष में बदल जाती है। ए इन द वेरी टेम्पल ऑफ डिलाइट वेल्ड मेलनकली हैज़ हर सोवरन श्राइन, और खुशी के मंदिर में उदासी
अपने आप को घूंघट में लिपटे रखती है, लिपटाए रखती है। मीन्स खुशी के मंदिर में भी कहीं खुशियाँ आए ना, तो वहीं फिर दुख भी होता है। यद्यपि दो सीन ऑफ नन, कोई भी उसे देख नहीं सकता। सेव हिम हुज स्ट्रेनुअस टंग कैन बर्स्ट जॉय ग्रेप अगेंस्ट हिज पैलेट फाइन। सिर्फ उसे कौन देख सकता है? जिसकी कठोर जीभ सुख के अंगूर को, मतलब सुख रूपी अंगूर को सुंदर तालू पर बर्स्ट कर सके। His soul shall taste the sadness of her mind। और उसी व्यक्ति की जो दुख को पहचान ले, उसे मतलब ये पता चल जाए, अगर यदि मतलब उस ऐसे शक्तिशाली व्यक्ति को ये पता चल जाता है कि दुख में भी शक्ति होती है। एंड बी अमंग हर क्लाउडी ट्रॉफीज हंग। और ऐसा व्यक्ति, उसे ऐसा महसूस होता है, ऐसे व्यक्ति को ऐसा महसूस होता है मानो उसने कोई उपलब्धि प्राप्त कर ली हो। तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड ऑन मेलनकली। नेक्स्ट, दैट दाउ लाइट विंग्ड ड्राइड ऑफ द ट्रीज। ड्राइड्स मीन्स होता है परी। दैट दाउ, तुम तो हल्के पंखों वाली, ट्रीज की मीन्स यहाँ वनों से हो जाएगा, वनों की क्या हो? परी हो। इन सम मेलोडियस फ्लोट, मधुर स्थान में, मधुर स्थान में वनों की तुम हल्के पंखों वाली क्या हो? परी हो। ऑफ बिचिन ग्रीन। बिचिन पेड़ का ही नाम है ये, दिस इज अ काइंड ऑफ ट्री। एंड शेडोज नंबरलेस। ऑफ बिचन ग्रीन, और तुम कहाँ रहती हो? ये नाइटेंगल बुलबुल को संबोधित करते हुए कहते हैं जॉन कीट्स कि तुम तो बिचिन के पेड़ों के मध्य रहती हो और असंख्य या घनघोर घनघोर छाया में तुम रहती हो। सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रोटेड ईज। और बसंत के मौसम में, समर से या बसंत किसे है, और बसंत के मौसम में तुम बहुत खुश होकर के गीत गाती हो। मीन्स मस्त होकर के, बिल्कुल खुश होकर के तुम गीत गाती हो। तो दिस लाइन हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड टू अ नाइटेंगल। कि दैट दाउ लाइट विंग्ड ड्राइड ऑफ द ट्रीज, कि तुम तो मधुर स्थान की, किसी मधुर, मेलोडियस, किसी मधुर, प्लॉट मीन्स स्थान, किसी मधुर स्थान की पेड़ों की तुम क्या हो? मीन्स वनों की तुम क्या हो? हल्के पंखों वाली परी हो। ऑफ बिचन ग्रीन, जो कहाँ रहती है? बिचन के पेड़ों के मध्य और घनघोर छाया में रहती हो। सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रॉटेड ईज, और मस्त होकर के बसंत के मौसम में तुम गीत गाती रहती हो। दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड टू अ नाइटेंगल। नेक्स्ट, fade far away, dissolve and quite forget what thou among the leaves hast never known, the weariness, the fever and the fret, here where men sit and hear each other groan। दुख, groan means करहाना, दुख। where palsy shakes a few sad last grey hairs। fade far away, dissolve and quite forget। दूर हो जाओ और बिल्कुल डिज़ोल्व हो जाओ, मिश्रित हो जाओ, और मैं तुम्हें भूलना चाहता हूँ। वॉट दाउ अमंग द लीव्स हैस्ट नेवर नोन, वॉट दाउ अमंग द लीव्स हैस्ट नेवर नोन। और तुम कहाँ पर? तुम्हारे संसार से, तुम्हारे उस खुशी के संसार से मैं अपने दुख के संसार में वापस आ गया हूँ। द वेरीनेस, द फीवर एंड द फ्रेट, जहाँ थकान, बुखार, झल्लाहट, फ्रेट हो। हेयर वेयर मैन सिट एंड हियर,
ईच अदर ग्रोन, जहाँ व्यक्ति एक दूसरे के पास बैठते हैं तथा एक दूसरे के दुखों को सुनते और सुनाते हैं। वेयर पालसी शेक्स आ फ्यू सैड लास्ट ग्रे हेयर्स, जहाँ बीमार, दुख और बुढ़ापा, ग्रे हेयर्स मीन्स होता है बुढ़ापा, और नवयुवक पीले पड़ गए हैं, एंड स्कैप्टर थिन एंड डाइज, और फिर वो नवयुवक मर गए हैं। वेयर बट टू थिंक इज़ टू बी फुल ऑफ सोरोज, और यही सोचने के लिए है, एंड लीडन आइड डेस्पेयर्स, और ये सोच करके दुखों से भर जाओ, मतलब दुखों से मैं अपने आप को भर रहा हूँ, एंड लीडन आइड डेस्पेयर, और निराशा से भर रहा हूँ। वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आइज, जहाँ सुंदरता या रमणीय है, जहाँ सुंदरता अपनी कामुकता को नहीं बचा सकती है। और न्यू लव पाइन एट देम बियॉन्ड टू मारो, और कोई नया प्रेम करने वाला, पाइन मीन्स होता है इच्छा करना, पाइन एट, और कोई नया प्रेम करने वाला कल के लिए तुम्हारे प्रेम की इच्छा नहीं करेगा। दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ओड टू अ नाइटिंगेल। एक बार और देख लेते हैं। फेड फार अवे डिज़ोल्व एंड क्वाइट फॉरगेट, उस मैं दुखी दुनिया से, मतलब दूर जाने के लिए कह रहे हैं, फेड होने के लिए, फार मतलब फार होने के लिए कि मैं उस दुखी दुनिया से दूर चला जाऊं, एंड क्वाइट फॉरगेट, और बिल्कुल भूल ही जाऊं, मैं उन दुखों को मैं भूल जाऊं जिनको तुम जानती भी नहीं हो। वोट दाउ अमंग द लीव्स हैज़ नेवर नोन, जिन्हें तुम जानती भी नहीं हो। अपने लीव्स के मध्य, अपने वन के जीवन में, अपने वन्य जीवन में, जिन्हें तुम जानती भी नहीं हो। तो फेड फार अवे, मैं उस दुख से दूर चला जाऊं और बिल्कुल उन्हें भूल जाऊं जिन्हें तुम अपने वन के जीवन में जानती भी नहीं हो। द वियरीनेस, द फीवर एंड द फ्रैट, थकान, फीवर पीड़ा, एंड फ्रैट झल्लाहट या तड़प, तड़प भी बोल सकते हो फ्रैट को। तो थकान, पीड़ा, फीवर से मीन्स यहाँ पीड़ा से है, तो थकान, पीड़ा और तड़प, जहाँ मनुष्य एक दूसरे के पास बैठते हैं और एक दूसरे के दुखों के बारे में सुनते और सुनाते हैं। वेयर पालसी शेक्स आ फ्यू सैड लास्ट ग्रे हेयर्स, एंड वेयर यूथ ग्रोस पेल, जहाँ सुंदरता पीली पड़ जाती है, एंड डाइज, और फिर वो मर जाती है। वेयर बट टू थिंक इज़ टू बी फुल ऑफ सोरो, और इसके विषय में सोचो। वेयर बट टू थिंक, इसके विषय में सोचो और अपने आप को दुखी करो, अपने को दुखी करो। ये उसके बोल रहे हैं कि इनके विषय में सोचो और अपने को दुखी करो, और टू अ नाइट एंगल से कह रहे हैं, सॉरी नाइट एंगल से, बुलबुल से। एंड लीड एन आइड डेस्पेयर, और निराशा से अपनी आँखों को लीडन की तरह कर लो। लीडन मीन्स लब लैड, लैड की तरह अपनी आँखों को बिल्कुल मजबूत कर लो निराशा से। वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आइज, जहाँ सुंदरता अपनी कामुकता को नहीं बनाए रख सकती, मतलब सुंदरता अपनी लस्ट्रस आई को नहीं बना सकती। मीन्स ब्यूटी से मतलब रमणीय, रमणीय अपनी सुंदरता को नहीं बनाए रख सकती। और न्यू लव पाइन एट दैम बियॉन्ड टुमारो, और ना ही कोई नया प्रेम करने वाला किसी, मतलब कल के लिए, भविष्य के लिए किसी से प्रेम, मतलब किसी से प्रेम के लिए भी नहीं किसी के प्रेम के लिए भी नहीं तरसेगा। और नया कोई प्रेम करने वाला भविष्य के लिए या कल के लिए, कल से मीन्स भविष्य से है, तो भविष्य में किसी के प्रेम के लिए नहीं तरसेगा। These lines have been taken from the poem Ode to a Nightingale. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and share. And next part आपको देखने को मिलेगा, कल आपको देखने के लिए मिल जाएगा नेक्स्ट पार्ट इसका। और कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। तो कल मिलते हैं शेष लाइनों के साथ।